हेलो गाइस, आप देख रहे हैं टेक्निकल सर्विस। आप इस वीडियो में सीखिएगा सेमी वॉशिंग मशीन है तो कस्टमर का कंप्लेन है कि ये बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा है और ये पोलसीटर घूम भी नहीं रहा है ठीक से। ये आवाज़ सिर्फ कर रहा है, लोड दे रहे तो ये पोलसीटर नहीं घूम रहा है। और ये चालू करके हम लोग चेक करेंगे। ये चालू ऑन करते हैं, ऑन करने के बाद देखिए सिर्फ आवाज़ हो रहा है, ये पोलसीटर नहीं घूम रहा है। हाथ से घुमा रहे तो ये तब पोलसीटर घुमा और गियर बॉक्स आवाज़ कर रहा है। ये कवर खुल चुकी है। कवर खोलने के बाद देखिए ये वो गियर बॉक्स आवाज़ कर रहा है बहुत ज़्यादा और घूम नहीं पा रहा है। तो गियर बॉक्स खराब हो गया है, तो उसको कैसे चेंज करेंगे वो जानेंगे ये वीडियो में। कवर को निकालेंगे, एक निकलेगा। ये चारों तरफ स्क्रू लगा हुआ है, ये स्क्रू खोलेंगे तो ये कवर निकल जाएगा। तो इसमें क्या हुआ, अभी ये स्क्रू जो है ना ये पूरा पानी से ये सड़ गया, दिक्कत हो रहा है। तो अभी इसमें हम लोग थ्रेड बनाएंगे, सेफ्टी पिन से इसमें थ्रेड बनाएंगे। थ्रेड बनाने के बाद फिर इसको स्क्रू ड्राइवर से उसमें घाट बना के फिर इसको निकालेंगे। या तो गर्म करके निकालेंगे या तो ऐसे खुल जाएगा तो ठीक है, नहीं तो गर्म करके फिर निकालेंगे हम लोग। स्क्रू बहुत मशक्कत के बाद ये स्क्रू खुला है और ये देखिए कवर जो था ये लॉक से हट गया है। लॉक से हटने के बाद यहाँ बेल्ट लगा हुआ था, ये बेल्ट को खोल दिए। अब ये गियर बॉक्स को हम लोग खोलेंगे। ये गियर बॉक्स में 6 स्क्रू लगा हुआ है चारों तरफ, तो ये 6 स्क्रू को निकालेंगे। उसके बाद ये गियर बॉक्स निकल जाएगा। गियर बॉक्स का पूरा स्क्रू खुल गया है, 6 स्क्रू। अब हम लोग पोलसीटर खोलेंगे। ये देखिए ये ऐसे उठाएंगे, उठाने के बाद ये पोलसीटर को निकालेंगे। और ये कैप है, कैप का ये घाट है, इसको कोची से फंसा के या स्क्रू ड्राइवर से फंसा के इसको निकालेंगे कैप को। उसके अंदर ये बोल्ट रहता है, फिर बोल्ट को खोलेंगे। इसके अंदर स्क्रू है तो उसको खोलेंगे। उसके बाद ये पोलसीटर निकल जाएगा बाहर। ये स्क्रू खुल गया। अब पोलसीटर को ऊपर की ओर खींचेंगे तो ये निकल जाएगा। ये देखिए ये और इसका दांती भी पूरा ख़राब हो गया, यानी पोलसीटर को चेंज करेंगे। और ये गियर बॉक्स है, गियर बॉक्स को हल्का सा पुश करेंगे तो ये नीचे उतर जाएगा, नीचे गिर जाएगा गियर बॉक्स। ये गियर बॉक्स नीचे गिर गया। अब इसको बाहर निकालें से। ये गियर बॉक्स निकल गया, इसको चेंज करेंगे। नया वाला उधर रखा हुआ है, ये नया वाला गियर बॉक्स है, वो पुराना वाला गियर बॉक्स है। और ये चक्री भी नया है। अब गियर बॉक्स फिट करेंगे तो ये अच्छा से फिट होना चाहिए और ये इसमें टाइट होगा, थ्रेड में से फिट होगा। अब स्क्रू लगा के इसको टाइट कर लेंगे। ये फिट हो गया गियर बॉक्स। और ये इसका कवर है पीछे का, ये भी फिट करेंगे कवर को। और फिर उसके बाद ऊपर पोलसीटर लगाएंगे। ये नया वाला गियर बॉक्स भी फिट कर दिए, बेल्ट भी नया लगाए, ये बेल्ट भी फिट कर दिए। और ये पोलसीटर भी नया लगाए, ये भी नया पोलसीटर भी चेंज कर दिए है। अब इसको हम लोग चालू करके चेक करेंगे। प्लग लगा दिए, अब ये टाइमर से ऑन करें। देखिए ये पोलसीटर भी अच्छा से घूम रहा है, रुकता भी नहीं। पहले हाथ से भी रुक जा रहा था, अब हाथ से भी नहीं रुक रहा है। अच्छा ये फुल स्पीड में चल रहा है और गियर बॉक्स में भी आवाज़ नहीं है, स्मूथ आवाज़ है। तो आपको वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन टिपिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए।